कब्ज भोजन में फाइबर की कमी, पानी का यूज कम करना, फलों में और सब्जियों की मात्रा भोजन में कम होना, एक्सरसाइज की कमी, प्रेगनेंसी के दौरान कब्ज की शिकायत बहुत ज़्यादा होती है। इसमें इसका ट्रीटमेंट हम डाल्कोफ्लेक्स टैबलेट की आती जो 2 गोली रात के समय लेना चाहिए, और सिरप के रूप में लेक्टोलोज सॉल्यूशन में 30 ml रात के टाइम, जो कि बुफालेक के नाम से मार्केट में उपलब्ध है, और क्लेमाफिन प्लस जो कि इसमें लिक्विड पैराफिन होता है, वो भी 30 ml रात के समय लेना चाहिए।